ये गाड़ी जीएमसी का इंजेक्टर है, इसका इंजेक्टर गाड़ी मिसिंग करी थी, इसका इंजेक्टर हमने चेक किया, इसका इंजेक्टर जो है क्लीन मांग रहा था, इसको इंजेक्टर हम क्लीन में लगा दिए। ये 4 इंजेक्टर इसका जो 4 क्लीन हो रहा है, 4 क्लीन हो चुका है। ये रखा हुआ है जो कि 8 सिलेंडर गाड़ी जीएमसी की 8 सिलेंडर क्लीन हो रहा है। गाड़ी मिसिंग थी, उसके बाद इसका जो हमने पाइप क्लीन किया, ये इसका इंजेक्टर का पाइप है, चारों पूरा अंदर से क्लीन किया। तो उसके बाद इसका जो है थ्रोटल खोला, थ्रोटल इसको क्लीन किया पूरा, इसमें भी कचरा जमा हुआ था। इसका फिर हमने पूरा ये अंदर की पूरी प्लास्टिक खोला, इंजेक्टर की खोला, पूरा क्लीन किया, इसका प्लग बदला।